Hello friends, welcome to my channel Easy Drawing World. In today's video, I'm going to draw a new scenery. And this scenery is so easy and I did step by step. So आप लोग को करने में इससे कोई डिफ़िकल्टी नहीं आएगी. तो आप इसे ड्रॉ करो, ट्राई करो और कमेंट सेक्शन में मुझे बताना कि आप लोग को इस तरह के वीडियोज़ या कुछ नए वीडियोज़ अगर चाहिए तो मैं डेफिनेटली पोस्ट करूँगी. एंड एन्जॉय द वीडियो.